प्रणाम सलाम, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों इस वक्त हम खड़े हैं मंगल पाव में, और मंगल पाव से हम आपको इस वक्त दिखाएंगे कि बस स्टेशन और रेलवे स्टेशन हल्द्वानी बाजार के रास्ते जाने का रास्ता। तो बने रहिएगा मेरे इस वीडियो में और शुरू करते हैं। अजय निक्की शंकर चैनल सब्सक्राइब करिए।